तो दोस्तों हम लौकी को हार्वेस्ट करते हैं क्योंकि हार्वेस्ट करने लायक हो गया है और गल गया है। देखिए खराब हो गया है ये, क्योंकि इसका परागन नहीं हो और ये चल जाएगा। इसको अगर हम हार्वेस्ट कर देंगे अभी तो इसको चलने का मौका मिल जाएगा। ये देखिए कितना बड़ा लौकी है, देख सकते हैं आप। तो दोस्तों इस तरह हम अपने लौकी की बेल से लौकी ले सकते हैं। धन्यवाद।